Namaskar and welcome to this Monday edition of Market Mantra, the program in which we give you a complete update on the economic news of the day. And friends, today we shall also be taking calls from you all on any queries that you may have on economic, business and stock market news. But as always, please do remember that we do not address company-specific queries. Well, the numbers on which you can call us are 2331-4444-2342-1050 and 2331-0464. If you're calling us from outside Delhi, please do not forget to add 011 as a prefix to these numbers. I'm your anchor, Lalima Aneja Dang, and with me is my co-anchor, Amrish Saxena. Namaskar. आर्थिक खबरों के कार्यक्रम मार्केट मंत्र के ताज़ा अंक में आपका स्वागत है। आधे घंटे के इस कार्यक्रम में हम हमेशा की तरह देश और दुनिया की चुनी हुई आर्थिक, कारोबारी और शेयर बाजार से जुड़ी खबरें लेकर हाजिर हैं। आज सोमवार है और प्रत्येक सोमवार की तरह आप हमसे शेयर बाजार और आर्थिक मामलों से जुड़े सवाल कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे कि हम किसी खास कंपनी या स्टॉक के बारे में विशेष चर्चा नहीं करते हैं। आप हमें इन फोन लाइंस पर कॉल कर सकते हैं 2331-4444 और 2342-1050 और हमारा तीसरा नंबर है 2331-0464। दिल्ली से बाहर के श्रोता इन नंबरों पर कॉल करने से पहले एसटीडी कोड 011 लगाना न भूलें। चर्चा के लिए और आपके प्रश्नों का जवाब देने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ वित्त विशेषज्ञ राजीव रंजन। राजीव जी, कार्यक्रम में आपका स्वागत है। जी नमस्कार जी। आइए आरंभ करते हैं अंग्रेजी में हेडलाइन से, जिसे लेकर मौजूद हैं लालिमा अनेजा डेंग। धन्यवाद अमरीश जी। यस फ्रेंड्स, लेट्स बिगिन विद द हेडलाइंस। यू मस्ट बी एंग्शियस एज टू हाउ थिंग्स आर मूविंग। वेल, डोमेस्टिक बेंचमार्क इंडिसेस एंड नियरली फ्लैट। सेंसेक्स क्लोजेस विद अ मार्जिनल गेन ऑफ 10 पॉइंट्स। निफ्टी सेटल्स बिलो 24,150। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हाईलाइट्स ग्लोबल रिकॉग्निशन ऑफ इंडियन यूथ्स कैपेबिलिटीज। External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar expresses confidence that trade between India and Russia will cross $100 billion mark by 2030. And 29th Annual UN Climate Change Conference, COP29, begins in Azerbaijan today. घरेलू शेयर बाजार आज लगभग स्थिर रहे। सेंसेक्स 10 अंक की मामूली बढ़त के साथ 79,496 अंकों पर बंद हुआ, जबकि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी 7 अंक की मामूली गिरावट के साथ 24,141 अंकों पर आ गया। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा है कि भारत और रूस के बीच व्यापार वर्ष 2030 तक 100 अरब डॉलर के पार चला जाएगा और संयुक्त राष्ट्र का वार्षिक पर्यावरण परिवर्तन सम्मेलन COP29 आज अजरबैजान में शुरू हुआ। और आज की पहली खबर, घरेलू शेयर बाजार आज लगभग स्थिर रहे। 30 शेयरों पर आधारित बंबई शेयर बाजार का सेंसेक्स 10 अंक की मामूली बढ़त के साथ 79,496 अंकों पर बंद हुआ। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी 7 अंक की मामूली गिरावट के साथ 24,141 अंकों पर आ गया। बंबई शेयर बाजार के व्यापक बाजार में गिरावट दर्ज की गई। मिड कैप सूचकांक 0.7% और स्मॉल कैप सूचकांक 1% से अधिक गिरा। Let's take a look at the stocks in detail now. Well, they often say no news is good news. Probably it's true. It's holding true today. Domestic benchmark equity indices today ended
nearly flat. The 30-share BSE Sensex closed marginally up by 10 points to finish at 79,496, while the NSE Nifty 50 ended with a slim loss of 7 points to settle at 24,141. The broader market at the Bombay Stock Exchange ended in negative territory. The mid-cap index fell over 0.7% and the small-cap index slipped over 1%. In the Sensex index, 18 out of 30 companies logged losses. In the top laggards, Asian Paints tumbled over 8%. Tata Steel and Bajaj Finance both shed over 1.7%, and Mahindra and Mahindra, as well as JSW Steel, both fell over 1.6%. Conversely, among the top gainers, Power Grid surged over 4%, HCL Tech added 1.6%, and Infosys gained over 1.5%. In sectoral indices at the BSE, 14 out of 20 sectors ended with losses. In the top laggards, healthcare declined 1.3%, commodities dropped over 1.2%, and metal lost nearly 1%. Meanwhile, among the top gainers, focused IT increased over 1%, information technology added 1%, and tech gained over 0.5%. The overall market breadth at the BSE was negative, as shares of 1,530 companies advanced and 2,568 declined, while 115 remained unchanged. At the National Stock Exchange, 63 companies hit their 52-week high, while 41 hit their 52-week low. We have somebody online, but before that, let's take a look at the rupee. Ji, Amrish. Ji, aur videshi mudra bazaar mein aaj Amerikee dollar ke mukable rupee mein badha dikhai di. Ek dollar ki kiemet 84 rupee 39 paise darj ki gayi. Vishv ki 6 pramukh mudraon ke mukable Amerikee dollar ki mazbooti ko darshane wala dollar index अंतर दिवसीय कारोबार में 105.43 पर दर्ज किया गया. राजीव जी, आज अभी हमारे साथ नोएडा से हमारे श्रोता पंकज मिश्रा जुड़ चुके हैं. पहले उनका कॉल लेते हैं. पंकज जी नमस्कार, बताइए क्या पूछना चाहते हैं. हेलो हेलो हाँ जी, कौन? पंकज बोल रहे हैं. हाँ जी, पंकज बोल रहे हैं. जी जी, सवाल पूछिए अपना, हम आपका इंतजार कर रहे हैं. जी आप, हेलो पूरी टीम को मेरी तरफ से नमस्कार. नमस्कार जी जी, सवाल पूछिए जी. हेलो हाँ जी, सवाल पूछिए पंकज. हाँ, जी खास करके हमें लालिमा डैंग जी से कुछ कहना है. हाँ जी मैडम, आपकी वॉइस बहुत अच्छी है. जब आप इंग्लिश में समाचार सुनाते हैं ना, तो मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ. जब आप बोलते हैं लालिमा डैंग, तो मैं अजब ही लगता है, कुछ अजीब से लगता है. जी जी, और मेरा शेयर मार्केट से एक क्वेश्चन है मैडम. हेलो, थैंक यू वेरी मच. जी जी जी, हेलो आवाज आ रही मेरी? जी जी आ रही है, थैंक यू वेरी मच. जी जवाब जी सवाल. मेरा क्वेश्चन ये है कि म्यूचुअल फंड में सर, इसकी पूरी बेसिक जानकारी मुझे लेनी है, तो कैसे मिलेगी? कोई बुक आती है या कोई वेबसाइट? मतलब मैं जानना चाहता हूँ पूरा म्यूचुअल फंड के बारे में. जी जी, अभी तो हमारे जो एक्सपर्ट हैं, विशेषज्ञ हैं, वो आपको इस बारे में जानकारी दे पाएंगे. राजीव जी. हेलो. जी जी जी, राजीव जी जी, देखिए इनका सवाल है कि म्यूचुअल फंड के बारे में जानकारी कैसे पाई जाए. तो उसके लिए आपके पास दो तीन अच्छे सोर्सेज हो सकते हैं. एक तो म्यूचुअल फंड सही है करके आप सर्च करेंगे, तो इस नाम से म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री ने ही वेब पे अपनी प्रेजेंस बना रखी है इंटरनेट पे. तो आप म्यूचुअल फंड सही है इस नाम से सर्च कीजिए, आपको वहां पर जानकारी मिलेगी. इसके अलावा आप AMFI, ये म्यूचुअल फंड कंपनियों की संस्था है, आप इसकी वेबसाइट पर जाएं, वहां पर देखें, तो वहां भी आपको कौन कौन से किस किस तरह के म्यूचुअल फंड हैं और उनकी कौन सी स्कीमें हैं, इन सब के बारे में काफी कुछ जानकारी मिल सकती है. इसके अलावा तमाम मीडिया हाउसेज हैं, आप उन पर पढ़ाई लिखाई कर सकते हैं और उसके बारे में जानकारी जुटा सकते हैं. मोटी बात अगर एक दो लाइन में आपको समझानी हो कि म्यूचुअल फंड क्या करते हैं, तो वो आपके जैसे लाखों निवेशकों से पैसे इकट्ठा करते हैं और उसके बाद उसे वे शेयर बाजार में या डेट मार्केट में कहीं भी जिस तरह की स्कीम होती है, जो उसका मैंडेट होता है, उसके हिसाब से वो उस पैसे को सारे निवेशकों से जो पैसा जुटाया गया उसको वो इन्वेस्ट करते हैं. उस इन्वेस्टमेंट पर जो रिटर्न मिलता है उसका सारे निवेशकों को फायदा मिलता है. तो म्यूचुअल फंड के काम करने का मोटा मोटा तरीका यही है. जी,
और चलते हैं हम अपने अगले श्रोता की ओर। अतनु साहा कोलकाता से हमसे जुड़ चुके हैं, हमारे नियमित श्रोता हैं। जी जी अतनु जी, अपना सवाल पूछे। वॉट इज इज बॉन्ड एंड वॉट इज इक्विटी एंड वॉट इज इन स्टेट इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड। जी राजीव जी, राजीव जी, इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड जी जी, वॉट इज बॉन्ड एंड वॉट इज इक्विटी। जी जी अतनु जी, राजीव जी जी, इनकी आवाज बहुत स्पष्ट नहीं थी, लेकिन जहां तक मैं सुन पाया शायद ये बॉन्ड और इक्विटी के बारे में जानना चाहते जी, हैं। जी जी जी, तो बॉन्ड की जहां तक बात है तो बॉन्ड का मतलब होता है एक तरह का, जैसे आप एफडी करते हैं उसमें आप किसी बैंक को पैसा देते हैं और बैंक आपको बताता है कि ये आपका पैसा हम इतने समय तक अपने पास रखेंगे, जो भी उस एफडी का टेन्योर होता है, और उस टेन्योर पर आपके पैसे में कितना आपको इंटरेस्ट मिलेगा। बॉन्ड भी लगभग वैसे ही चीज है, लेकिन यहाँ पर फर्क ये है कि ये बॉन्ड किसी सरकार की तरफ से, केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, उसकी तरफ से हो सकता है, या किसी कंपनी की तरफ से हो सकता है, किसी पीएसयू कंपनी की तरफ से हो सकता है, कई बार आपको आरबीआई की तरफ से मिल सकता है। तो आरबीआई की तरफ से जो है वो एक तरह से आप समझिए भारत सरकार की तरफ से है। तो ये बॉन्ड का मतलब है कि आपने एक फिक्स्ड पीरियड के लिए पैसा दिया और उस पर आपको एक फिक्स्ड इंटरेस्ट मिला। इक्विटी का मतलब ये है कि आप किसी कंपनी का शेयर खरीद रहे हैं। शेयर खरीदने का मतलब है कि आप उस कंपनी का एक छोटा पार्ट ही सही, लेकिन उसकी ओनरशिप ले रहे हैं, और यहाँ पर आपको कोई रिटर्न की गारंटी नहीं होती। आप जैसे आप अपनी दुकान चलाते हैं, फायदा हुआ तो आपका, नुकसान हुआ तो आपका। तो आप ये समझ लीजिए कि आप एक दुकान के पार्टनर बन रहे हैं, तो अगर वो कंपनी अच्छा फायदा करेगी तो आपके शेयर के भाव बढ़ेंगे, अगर वो कंपनी अच्छा नहीं करेगी तो आपके शेयर के भाव घटेंगे। उसमें आपका मतलब पूरा रिस्क भी रहता है, लेकिन आपको ज्यादा रिटर्न मिलने की उम्मीद भी रहती है अगर आपने सही कंपनी चुनी है और अच्छे से धैर्य के साथ लंबे समय तक निवेशित रहे। एक और इन्होंने पूछा था राजीव जी, इन्होंने कहा था इंटरस्टेट इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर जी जी, इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड जी जी, ये भी एक तरह के बॉन्ड ही हैं, जैसा मैंने शुरुआत में समझाया। इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड आमतौर पे सरकार की ओर से या पीएसयू कंपनियों की ओर से जारी किए जाते हैं, और इन पर अगर वो टैक्स फ्री होंगे तो मतलब नोटिफाई किया जाता है कि कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड है तो वो टैक्स फ्री है या नहीं है। आमतौर पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए बड़े स्केल पे जो पैसा जुटाने की जरूरत होती है तो उसमें सरकार इंसेंटिव देने के लिए लोगों को कि आप ज्यादा से ज्यादा पैसा इसमें लगाएं, वहां पर इंटरेस्ट रेट में सॉरी इनकम टैक्स में छूट देने का एक प्रोविजन रखती है। तो अगर टैक्स फ्री इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड आपको मिलता है तो आप उसमें जो भी पैसा लगाएंगे उसके इंटरेस्ट पर आपको ब्याज सॉरी आपको आयकर नहीं देना पड़ेगा। ऑलराइट, वी आर नाउ जॉइंड बाय गौरव कॉलिंग अस फ्रॉम गाजियाबाद। जी गौरव जी, सवाल पूछिए अपना। नमस्ते माकपंत्र टीम। नमस्ते जी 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 जी, सवाल पूछिए। हाँ सर, हाउ डू यू सी बैंकिंग स्टॉक्स परफॉर्मिंग, इफ विल द इंटरेस्ट रेट कम डाउन इन इंडिया, बिकॉज अमेरिका में इंटरेस्ट रेट कम होंगे नहीं होंगे पता नहीं, नया एडमिनिस्ट्रेशन में इंडिया में इंटरेस्ट रेट कम होंगे, और बैंकिंग अगर इंटरेस्ट रेट कम हो तो बैंकों की शेयर कैसे चलेंगे, प्राइवेट और सरकारी, और दूसरा ट्रम्प के आने से सर क्या देखते हैं इंडियन स्टॉक मार्केट के ऊपर, आईटी सेक्टर स्पेशली। थैंक यू। यस राजीव जी जी, जहाँ तक पहले आपका अंत में आपने पूछा कि ट्रंप साहब के आने से क्या असर पड़ेगा, तो वो असर हम कुछ हद तक पहले ही देख चुके हैं। अमेरिकी बाजारों में काफी ज्यादा तेजी उसके बाद देखने को मिली है, और हमारे यहाँ खास करके आईटी सेक्टर में तेजी देखने को मिली है, और उसके पीछे यह उम्मीद है कि अगर अमेरिका में अगर सब कुछ चीजें ठीक रहती हैं, अर्थव्यवस्था थोड़ी बेहतर होनी शुरू होती है तो आईटी कंपनियों को उसका फायदा मिल सकता है। लेकिन हमारे यहाँ बैंकिंग सेक्टर के लिए जहां तक आपके सवाल की बात है तो वहां पर अभी कई सारी चीजें एक साथ चलेंगी। एक तो इंटरेस्ट रेट सिनेरियो कम होगा या नहीं होगा, हमने देखा है कि फेडरल रिजर्व ने दो बार ब्याज दरें अपनी घटा ली हैं इस बीच में। पहली बार शुरुआत में ही काफी आक्रामक तरीके से 50 बेसिस पॉइंट घटाई थी, अभी ताजा ताजा फैसला हुआ है 25 बेसिस पॉइंट और घटाने का। तो फेडरल रिजर्व अपनी ब्याज दरों को घटाने में काफी अग्रेसिव है, लेकिन आरबीआई क्या उसी तरह से आगे चलेगा ये कोई जरूरी नहीं है। और हमारे यहाँ अभी महंगाई दर भी जिस तरह से चल रही है उसमें आरबीआई को काफी सोच समझ करके फैसले लेने पड़ेंगे।
अगर खास करके फूड इन्फ्लेशन को लेकर अगर कोई चिंता है तो आरबीआई शायद बहुत ही फूंक फूंक करके बहुत ही सावधानी से कदम बढ़ाएगा। तो ये समझ के चलिए कि कोई जरूरी नहीं कि फेडरल रिजर्व जिस लाइन पर चल रहा है आरबीआई बिल्कुल उसी लाइन पे चले, लेकिन इतना जरूर है कि हाँ जो वैश्विक स्तर पर ब्याज दरों की स्थिति रहेगी उसके साथ आरबीआई को कुछ तालमेल तो बनाना पड़ेगा, वो भी एक जरूरी चीज रहती है जी। तो बैंकिंग सेक्टर काफी हद तक इंटरेस्ट रेट आउटलुक पर तो निर्भर करेगा, लेकिन साथ में अपनी घरेलू अर्थव्यवस्था, घरेलू डिमांड, इन सब चीजों का काफी असर रहेगा। इस बार जो दूसरी तिमाही के नतीजे हमने देखे हैं तमाम कंपनियों के ओवरऑल और खास करके बैंकिंग सेक्टर में भी, तो उनको देखते हुए अभी थोड़ा सा कॉशस आउटलुक बैंकिंग सेक्टर में लेकर के चलना चाहिए। Is it true, Rajiv ji, there is a perception that the banks want to increase deposits and so their targets have gone up and they haven't been able to meet their targets, especially the public sector banks? That's a perception. Is that right? And so they would want to hold on to the interest rate or increase but not decrease it, especially for the fixed deposits. Is that true? There is a perception at the moment. See, man, this is quite an interesting dilemma because on the one side, there are factors which are forcing you to decrease the interest rates from the regulator's point of view particularly. Yes. As I had already mentioned about Federal Reserve, which has already reduced 2 times their interest rates. Lekin dusri taraf, aapke saamne gharelu market ki jo sthitiyan hain, aapke saamne jo cost of funds hai bankon ke liye, wo kam nahi ho pa raha hai. Aur बैंकों को नया पैसा जुटाने के लिए, नया पैसा अट्रैक्ट करने के लिए जो चीज जरूरी हो रही है कि अगर आपको यहाँ पर उन्हें कम्पीट करना पड़ रहा है असल में इक्विटी मार्केट से, क्योंकि काफी सारे इन्वेस्टर अब एफडी में पैसा रखने के बदले वो सोच रहे हैं कि हम म्यूचुअल फंड को दे दें या सीधे डायरेक्ट इक्विटी में लगा दें। तो बैंकों के लिए जो कैपिटल कलेक्ट करना या कहिए कि आम जनता से पैसा उठाना वो थोड़ा सा एक चैलेंजिंग टास्क हो रहा है, और इसके चलते उन्हें अपने डिपॉजिट्स पे इंटरेस्ट रेट घटाने का मौका नहीं मिल रहा है। तो ये दो बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन वाली फोर्सेज काम कर रही हैं। इंटरनेशनल फोर्सेज ये कह रही हैं कि आपको इंटरेस्ट रेट घटाना चाहिए, हमारी डोमेस्टिक इन्फ्लेशन कह रही है कि आप इतनी आसानी से नहीं घटा सकते, हमारी ग्रोथ रेट कह रही है कि हाँ आपके सामने को वहां से कोई चैलेंज नहीं है, और तीसरी तरफ मतलब आपके सामने कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो है वो कम नहीं हो पा रहा है। ये काफी मतलब आप कह सकते हैं कि अलग अलग तरीके से फंसी हुई चीजें हैं, ऐसे में बैंक किस तरह से आगे रास्ता निकालेंगे ये एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट रहेगा, अभी उसके बारे में पक्के तौर पे कुछ नहीं कहा जा सकता है। जी, वो कहते हैं ना मिलेनियल्स और ओल्ड पीपल दे थिंक डिफरेंटली, मिलेनियल्स आर वांटिंग टू मूव फ्रॉम द बैंक्स, आउट ऑफ द बैंक्स इनटू द इक्विटी मार्केट्स, बट सीनियर सिटीजंस आर वेरी हैप्पी विद द एफडीज। यस, लेट्स मूव ऑन। और आर्थिक विकास में भारतीय युवाओं की भूमिका के बारे में एक महत्वपूर्ण खबर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि पूरी दुनिया भारतीय युवाओं की क्षमता के प्रति आकर्षित है। उन्होंने कहा कि आज दुनिया के ज्यादातर नेताओं की अपेक्षा है कि उनके देश में कुशल जनशक्ति भारतीय युवा काम करें। श्री मोदी आज सुबह गुजरात के वड़ताल में श्री स्वामी नारायण मंदिर की 200वीं वर्षगांठ के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि भारत के युवाओं की वैश्विक मांग और बढ़ने वाली है। उन्होंने कहा कि विकसित भारत के लिए युवाओं को सशक्त बनाना होगा और कुशल युवा देश की सबसे बड़ी ताकत बनेंगे। प्रधानमंत्री ने देशवासियों से विकसित भारत के दृष्टिकोण को अपनाने और अगले 25 वर्षों में इसे हासिल करने में सक्रिय रूप से योगदान देने का आग्रह किया। और इस बीच ठाणे से हमारे श्रोता नीलेश हमसे जुड़ चुके हैं। नीलेश जी नमस्कार, बताइए क्या पूछना चाहते हैं। हेलो हेलो जी नीलेश जी, सवाल पूछे। हाँ, मैं नीलेश जैन बोल रहा हूँ ठाणे से। जी, मेरा एक सवाल था, अभी मार्केट जैसे एक मंथ से काफी ऊपर नीचे हो रहा है, तो मेरा ये क्वेश्चन था कि डेट फंड्स वर्सेस एफडी, इन दोनों के कंपैरिजन में इनकम टैक्स का इम्प्लीकेशन में कौन सा बेटर रहेगा और इनकम टैक्स इम्प्लीकेशन क्या रहेगा? जी राजीव जी, हेलो हेलो राजीव जी, राजीव जी, ये नीलेश जी का जो सवाल है आपने सुना, तो इसका आप क्या जवाब देंगे? जी जी, सॉरी इनका सवाल मैं ठीक से सुन नहीं पाया, एक बार रिपीट कर देंगे? जी जी, ये एफडी से जुड़ा हुआ सवाल कर रहे थे। इट वाज डेट फंड्स वर्सेस इक्विटी। डेट फंड
और इक्विटी का जहां तक सवाल है, मैंने पहले ही आपको एक्सप्लेन किया कि जैसे बॉन्ड है तो आप सीधे कोई बॉन्ड खरीदे, मान लीजिए सरकार ने कोई बॉन्ड इशू किया और आपने बॉन्ड खरीद लिया, वो आप डायरेक्टली बॉन्ड में इन्वेस्ट कर रहे हैं। लेकिन अगर दूसरी तरफ आप किसी म्यूचुअल फंड के रास्ते इसी डेट मार्केट को अप्रोच करना चाहें तो बहुत सारे म्यूचुअल फंड हैं, जैसे शेयर बाजार में आप सीधे शेयर खरीद सकते हैं या किसी म्यूचुअल फंड के रास्ते आप इक्विटी मार्केट में जा सकते हैं, वैसे ही आप डायरेक्टली बॉन्ड्स खरीद सकते हैं या फिर आप किसी म्यूचुअल फंड के रास्ते से डेट मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन आपके सामने रहते हैं। डेट फंड के रास्ते अगर आप जाएंगे, अगर आपको बॉन्ड मार्केट की ज्यादा जानकारी नहीं है, तो बहुत ऑब्वियस सी बात है कि आपको डेट फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए। राजीव जी, ये नीलेश जी ये भी जानना चाहते थे कि अगर एफडी से तुलना की जाए तो क्या आप किस तरह का संबंध है दोनों में? जी, एफडी से तुलना अगर हम करें तो आप ये समझ सकते हैं कि डेट फंड में आपको कुछ थोड़ा सा ज्यादा रिटर्न मिल सकता है एफडी के तुलना में। लेकिन एफडी में आपको जहां पक्के तौर पे पता होता है कि मैं अगर 6 महीने के लिए या 1 साल के लिए या 3 साल के लिए कहीं पर पैसा लगा रहा हूं तो मुझे इतना इंटरेस्ट मिलेगा, जब मेरा टेन्योर पूरा होगा तो मुझे इतने पैसे वापस मिलेंगे। डेट फंड में ऐसी कोई गारंटी नहीं होती है, वहां पर आपको मार्केट रिटर्न पे ही निर्भर करना होता है। लेकिन चूंकि डेट फंड भी आखिरकार ऐसे इंस्ट्रूमेंट में पैसा लगाते हैं जिनमें आपको पहले से मालूम होता है कि इतने पैसे आने हैं, तो बीच में थोड़ा सा मार्केट रिस्क होता है। लेकिन अगर आप अपने डेट फंड में पूरा पूरा समय लगा करके रखते हैं तो फिर वैसी हालत में आपको मोटे तौर पे बिल्कुल वैसा ही रिटर्न मिलता है लगभग जैसा एफडी में मिल सकता है, या उससे थोड़ा सा अधिक मिल सकता है। राइट। वी आर नाउ जॉइन बाय योगेश शर्मा फ्रॉम दिल्ली। योगेश जी, सवाल पूछे अपना। जी हेलो। हेलो योगेश जी। हेलो। हाँ योगेश जी, आप लाइन पर हैं ना? जी जी। हाँ हाँ, सवाल पूछिए, राजीव जी से सवाल पूछिए। जी जी, नमस्कार। मेरा सबसे पहला सवाल आपसे है जी, और मैम वो ये सवाल है कि कभी कभी क्या होता है, हम लोग ऑफिस में होते हैं, मार्केट बंद सुन नहीं पाते, तो रिपीट टेलीकास्ट का टाइमिंग क्या रहता है इसका? और दूसरा सवाल जो मेरा राजीव जी से है वो ये है कि शॉर्ट टर्म डेट फंड में और लिक्विड फंड में कितना डिफरेंस होता है, यानी कि अगर हमारे को अपना इमरजेंसी फंड पार्क करना है 6 महीने का, साल भर का, जो हमारा कंटिजेंसी का फंड होता है, तो उसको लिक्विड फंड की बजाय क्या हम शॉर्ट टर्म डेट फंड में रखें तो ज्यादा फर्क तो नहीं पड़ेगा? जी राजीव जी। जी देखिए, लिक्विड, हेलो, ये बिल्कुल जो इमीडिएट 1-2 दिन के अंदर भी आप उससे पैसा वापस निकाल सकते हैं। लिक्विड फंड आपका एक तरह से सेविंग्स बैंक अकाउंट का रिप्लेसमेंट है, या कह लीजिए कि उसका एक अल्टरनेटिव है। लेकिन जहां तक आपकी जरूरत है कि 6 महीने साल भर का मुझे एक फंड अगर पार्क करना है, तो आपकी नजर सही जगह पर है, आप उसके लिए शॉर्ट टर्म डेट फंड्स को आप चुन सकते हैं। लेकिन राजीव जी, जो लिक्विड फंड है, इस पे जो भी इनका गेन होगा उस पे टैक्स तो इनको देना पड़ेगा? देखिए, टैक्स तो आपको दोनों में देना पड़ेगा जी। और फ्रेंड्स, आपको बता दें कि अगर आप हमारा ये प्रोग्राम रिपीट मोड पे देखना चाहते हैं, अगर आप मिस करते हैं कभी, देन यू प्लीज गो ऑन टू द यूट्यूब एंड देयर यू टाइप न्यूज ऑन AIR ऑफिशियल एंड देयर यू गो टू द मार्केट मंत्रा सीरीज एंड यू कैन सी द मार्केट मंत्रा ऑफ टुडे एंड ऑफ द प्रीवियस डेज। इट्स वेरी इजी, नॉट एट ऑल डिफिकल्ट। सो एवरी टाइम यू मिस मार्केट मंत्रा, यू कैन लॉग ऑन टू न्यूज ऑन AIR ऑफिशियल एंड देन Tap onto the Market Mantra series, right? और चलते हैं अगली खबर की ओर। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर ने भारत और रूस के बीच व्यापार संबंधों को मजबूत बनाने की आवश्यकता पर जोर दिया है। वे मुंबई में भारत रूस बिजनेस फोरम में मुख्य भाषण दे रहे थे। इस अवसर पर रूस के प्रथम उप प्रधानमंत्री डेनिस मंटोरोव और अन्य गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। डॉक्टर जयशंकर ने बताया कि फिलहाल दोनों देशों के बीच $66 अरब का व्यापार होता है। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया कि 2030 तक यह $100 अरब का आंकड़ा पार कर जाएगा। डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि दोनों देश परिवहन, बैंकिंग और वित्तीय आदान प्रदान जैसे क्षेत्रों से जुड़े मुद्दों के समाधान के लिए काम कर रहे हैं। Alright, the annual UN Climate Change Conference, COP29 as we are calling it, kicked off in Baku, Azerbaijan today. Dubbed the finance
COP or COP. The two-week-long event will focus heavily on securing a new climate finance target for countries most vulnerable to climate impact. Let me tell you that India's Economic Survey 2023-24 indicates that India will need approximately $2.5 trillion by 2030 to fulfill its commitments under the Paris Agreement. और एशिया के बाजारों का हाल भी जान लेते हैं. एशिया के प्रमुख बाजारों में आज मिलाजुला रुख रहा. चीन का शंघाई कंपोजिट इंडेक्स आधा प्रतिशत से अधिक बढ़ा, जबकि सिंगापुर के स्टेट्स टाइम्स इंडेक्स में 0.3% और जापान के निकेई में 0.08% की बढ़त दिखाई दी. दूसरी ओर हांगकांग का हैंगसेंग सूचकांक लगभग 1.5% की गिरावट दिखाई दी और दक्षिण कोरिया का कोस्पी 1.16% के नुकसान में रहा. इस बीच प्रमुख यूरोपीय सूचकांक सकारात्मक कारोबार कर रहे थे. अंतिम रिपोर्ट आने तक जर्मनी का डेक्स 1.2%, फ्रांस का कैक 1% से अधिक और लंदन का फुटसी 0.7% से अधिक की बढ़त के साथ कारोबार कर रहे थे. और इस बीच दिल्ली से हमारे श्रोता राजेंद्र हमसे जुड़ चुके हैं. राजेंद्र जी नमस्कार, बताइए क्या पूछना चाहते हैं. हेलो हेलो जी राजेंद्र जी, सवाल पूछें. नमस्कार जी. जी सवाल पूछिए. ये तीन सवाल मेरे हैं. एक तो शेयर मार्केट म्यूचुअल फंड और एफडी में क्या क्या अंतर आ जाता है जी. हम जो लेते हैं उससे हमें म्यूचुअल फंड में कितना बेनिफिट मिलता है, बेनिफिट म्यूचुअल फंड में लॉस होने कम चांसेस होते हैं जी. और राजेंद्र जी एफडी जो होती है, एफडी वाले हमारा पैसा कहां लगाते हैं? राजेंद्र हमारा पैसा लेके 1 साल 2 साल 5 साल फिर कहां जाता है? किस बेनिफिट से हम जी राजेंद्र जी एफडी से कितना ज्यादा हमें इंटरेस्ट मिल पाता है? जी राजेंद्र जी, इस सवाल का जवाब इसी कार्यक्रम में हमारे विशेषज्ञ अभी 2 बार दे चुके हैं. अगर कोई और सवाल हो तो पूछे. जी जी जी, ये अभी बता चुके हैं राजीव जी सबके बारे में काफी विस्तार से. लेट्स मूव ऑन. एंड वेल, द टोटल एसेट्स अंडर मैनेजमेंट AUM in short across mutual funds MF in India has increased by 0.25% to 66.98 lakh crore rupees in October against 66.82 lakh crore rupees in the previous month, according to data released today by the Association of Mutual Funds in India. Aaj ka program ka lagta hai theme hi ban gaya mutual funds by default, not that we designed it that way. Yes, let's move on to oil. Oil prices fell today as China's stimulus plan disappointed investors waiting for fuel demand growth in the world's top oil importer. Brent crude was trading 1.5% down at $72.76 per barrel, and WTI crude lost over 1.7% to trade at $69.17 per barrel when reports last came in. और चलते हैं सराफा बाजार का हाल भी जान लेते हैं. सराफा बाजार में सोना आज गिरावट के साथ कारोबार कर रहा था. अंतिम समाचार मिलने तक भारत में 24 कैरेट सोना 0.97% गिरकर 76,830 रुपए प्रति 10 ग्राम के स्तर पर था. वहीं चांदी 0.40% गिरकर 91,240 रुपए प्रति किलोग्राम के स्तर पर दर्ज की गई. मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज में अंतिम समाचार मिलने तक दिसंबर में आपूर्ति किए जाने वाले सोने का वायदा मूल्य 0.92% गिरकर 76,559 रुपए प्रति 10 ग्राम पर चल रहा था. वहीं दिसंबर में आपूर्ति की जाने वाली चांदी का वायदा मूल्य 0.39% गिरकर 90,910 रुपए प्रति किलोग्राम पर चल रहा था. और चलते हैं कार्यक्रम की समाप्ति की ओर. राजीव जी इस कार्यक्रम में भाग लेने और श्रोताओं के प्रश्नों का उत्तर देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद. धन्यवाद. We had lot of calls on mutual funds today. Let me add, friends, Sunday Market Mantra is exclusively meant for mutual funds. We have an expert who's exclusively knowledgeable on mutual funds, and he can tell you more details, and you can ask much more in detail on mutual funds. So Sunday 6:30 you can tune in. Let's move on with the headlines now. Domestic benchmark indices end nearly flat. Sensex closes with marginal gain of 10 points. Nifty settles below 24,150. Prime Minister Narendra Modi highlights global recognition of India's youth capabilities. External Affairs Minister Dr. S. Jaishankar expresses confidence that trade between India and Russia will cross $100 billion mark by 2030, and 29th annual UN Climate Change Conference
COP29 begins in Azerbaijan today. With that, we end this program. Namaskar. Majid Mantra.